हिमालय की तेज ठंड से बचने के लिए ब्लैक काइट ने इन दिनों राजस्थान का रुख किया हुआ है और देशी विदेशी परिंदों के प्रवास के रूप में विकसित हो रही शिक्षा नगरी कोटा में डेरा जमाया हुआ है। ये पक्षी नवंबर से मार्च तक प्रवास पर रहेंगे और गर्मी बढ़ने के साथ वापस हिमालय पर लौट जाएंगे। बड़ी संख्या में इनके कोटा के तालाबों में डेरा डालने से पक्षी प्रेमी और शोधार्थी भी खासे उत्साहित हैं। हाड़ौती टूरिज्म प्रमोटर और पक्षी प्रेमी A.H. जैदी के अनुसार हिमालय से आने वाले इन परिंदों की संख्या करीब 10,000 है और इन्होंने किशोर सागर तालाब, अभेड़ा, अलनिया डैम, रानपुर, बोराबास के अलावा चंबल नदी के आसपास के इलाकों को अपनी शरण स्थली बनाया हुआ है। जैदी के अनुसार ये शिकारी काइट काफी ऊंचाई तक उड़ान भरती है और मांसाहारी होने के कारण तालाब में मिलने वाली मछलियों के साथ चूहे व छिपकली सहित अन्य छोटे पक्षियों का शिकार करती है, जो किसानों के लिए लाभकारी है। और इस वक्त यहाँ पर कोटा में अभेड़ा में लगभग 4,000 की संख्या में, किशोर सागर में 1,000 की संख्या में और 1,000 की संख्या में उम्मेदगंज में इनको देखा जा सकता है। ये 6 महीने के प्रवास के दौरान अलनिया, रानपुर, इन जो तालाब है हमारे, इन तालाबों पे भी इनको ये दिखाई देते हैं और इनकी अटखलियों को देखा जाता है। जग मंदिर कोटा का ऐसा है जिसपे ये बैठते हैं और 6 मंदिर के सामने की छतरियाँ हैं, इन पे इनका निवास स्थान है, यहीं से ये अपना शिकार करते हैं।